दोस्तों, मैं मोहम्मद आशिफ बात कर रहा हूँ डेरा का दुकान से। माशाल्लाह आज मंडी लगी हुई है और काफ़ी सारे मंडी में माल है। आज मैं आपको इंशाल्लाह मंडी का विजिट कराऊंगा और खूबसूरत बकरे इंशाल्लाह दिखाऊंगा, छोटे बड़े हर साइज़ में इंशाल्लाह। और ये मंडी में माशाल्लाह काफ़ी सारा माल है। अजीब कैमरा दिखाऊंगा, माल दिखा ये वाला और मंडी में माशाल्लाह काफ़ी सारा माल है। आप इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा बकरों के रेट भी और कितने का बकरा मिलेगा वो आपको कीमत इंशाल्लाह आज मैं बताऊँगा कितनी कीमत में मिलेगा। ये पहले नंबर पर खड़ा हो 50,000 का है और दांतों में भी 2 दांतें बकरा माशाल्लाह बहुत अच्छा है, ये 50,000 का है। और भी मैं आपको बकरे दिखाता हूँ इधर और ये देखिए माशाल्लाह काफ़ी सारे यहाँ पे बकरे खड़े हुए हैं, छोटे बड़े हर साइज में। और ये माशाल्लाह देख सकते हैं आप, जो ये रेंज खड़ी हुई है 7 माह के 8 माह के और प्योर गुलाबी है माशाल्लाह, सारे बिल्कुल ओरिजिनल, ये देख सकते हैं आप। और ये भी आपको जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह मिलेंगे, 30 का 32 का 28 का ये इस रेंज में। और खूबसूरत बकरे हैं सारे, एक से बढ़कर एक। ये देखें माशाल्लाह, ये आप देखें प्योर गुलाबी हैं, बिल्कुल ओरिजिनल है सारे माशाल्लाह। इंशाल्लाह एक से बढ़कर एक बकरे मैं आपको दिखाऊँगा, ये देखें और प्यारे बकरे हैं सारे, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरे होंगे इंशाल्लाह। किसी भाई ने हमारे फार्म पे विज़िट करना है इंशाल्लाह वो भी जा सकते हैं, किसी भाई ने मंडी से बकरे लेने हैं वो भी इंशाल्लाह आ जाए, मिल जाएंगे। और ये माशाल्लाह देखें गुलाबी है, ये भी प्योर गुलाबी बिल्कुल, ये देखें ये जोड़ी 75,000 की है। खूबसूरत बकरे हैं माशाल्लाह, ये देखें। और ये माशाल्लाह बकरा देखें, लंबाई देखें माशाल्लाह, इसकी वेल देखें, मुँह देखें, नाक बाहर निकला हुआ बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत बकरा है। ये देखें माशाल्लाह ब्रीडर है। और ये बकरा माशाल्लाह देखें एक से बढ़कर माशाल्लाह एक बकरे यहाँ पे खड़े हुए हैं, छोटे बड़े हर साइज़ में। झालर देखें माशाल्लाह, मुंह देखें, ड्योके हैं बिल्कुल। और ये बकरा माशाल्लाह देख सकते हैं आप, और प्योर गुलाबी होंगे बिल्कुल ओरिजिनल, ये देख सकते हैं आप। एक से बढ़कर इंशाल्लाह एक बकरा, खूबसूरत से खूबसूरत, ये देखें माशाल्लाह। और ये देखें बकरा काफ़ी यहाँ पे माशाल्लाह माल खड़ा हुआ है, छोटा बड़ा हर साइज़ में, और खूबसूरत माल खड़ा हुआ है। ये देखें जिस भाई ने भी मंडी में विज़िट करना है इंशाल्लाह करें, हमसे रब्ता कर सकते हैं, हम इंशाल्लाह उसे जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह बकरे लेके देंगे। और खूबसूरत से खूबसूरत, ये सारा हमारे गांव का ही माल है। ये देखें ये ब्रीडर माशाल्लाह देखें, बहुत बड़े बड़े माशाल्लाह ब्रीडर यहाँ पे खड़े हुए हैं। और यहाँ पे ये ब्रीडर खड़ा हुआ है, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है, ये भी बहुत सारा माशाल्लाह यहाँ पे माल खड़ा हुआ है। और ये देखें ब्रीडर माशाल्लाह, और एक से बढ़कर एक यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये देखें ये भी बहुत अच्छा ब्रीडर है माशाल्लाह। और यहाँ पे ये देखें ये खड़ा हुआ है, ये भी खीरा है, दांतों में खीरा है, और खूबसूरत बकरा है माशाल्लाह। और ये देखें माशाल्लाह एक से बढ़कर एक यहाँ पे माशाल्लाह जानवर खड़ा हुआ है, छोटा बड़ा हर साइज़ में। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरा, लंबाई देखें माशाल्लाह, इसके वेल देखें बिल्कुल ओके है, बड़ा खूबसूरत बकरा है। और यहाँ पे ये ब्रीडर खड़ा हुआ माशाल्लाह, ये देख सकते हैं आप, अच्छी हाइट में, ये हाइट इसकी देखें माशाल्लाह, लंबाई देखें, वेल देखें, बड़ा खूबसूरत बकरा है। ये देखें झालर देखें इसकी आगे, और इसके भी वेल देखें माशाल्लाह, लंबाई, मुंह देखें। और ये माशाल्लाह आगे भी अच्छी हाइट में जाएगा। तो ये भी 4 दांत है बकरा, चौगा है, ये देखें माशाल्लाह आदमी के बराबर है बकरा बिल्कुल। और ये माशाल्लाह देखें यहाँ पे गुलाबी खड़ा हुआ है। जिस महीने इंशाल्लाह चक्कर लगाना है वो आ सकता है, मिल जाएगा जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह। खूबसूरत बकरे, ये आप गुलाबी देख सकते हैं बिल्कुल, दांतों में खीरा है अभी, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बड़े खूबसूरत बकरा है। ये बकरा माशाल्लाह देखें काफ़ी खूबसूरत बकरे खड़े हुए हैं, छोटे बड़े हर साइज़ में खड़े हुए हैं माशाल्लाह। ये बकरा देखें, और एक से बढ़कर एक यहाँ पे बकरे खड़े हुए हैं हर साइज़ में। ये देखें बकरा गुलाबी खड़े हुए हैं बिल्कुल ओरिजिनल। और ये देखें माशाल्लाह एक ब्लैक में बकरा खड़ा हुआ है, बहुत ही खूबसूरत बकरा है माशाल्लाह। और 4 बकरे माशाल्लाह यहाँ पे खड़े हुए, ये भी खूबसूरत बकरे हैं माशाल्लाह, 4 के 4, ये देख सकते हैं आप।
ये देखिए खूबसूरती माशाल्लाह इनकी, देखें ये देखिए माशाल्लाह।